यह तस्वीर जम्मू कश्मीर के सरहदी जिला पुंछ की है, जहां रात में आए भयंकर तूफान ने स्कूल को काफी नुकसान पहुंचाया था। इस स्कूल को दोबारा बनाने के लिए भारतीय सेना पूरी ताकत के साथ जुटी हुई है। आसपास के कई स्कूलों की छतें भी उड़ गई थी, जिससे सड़कों पर यातायात भी बाधित हो गया था। सेना इन स्कूलों की मरम्मत में लगी है ताकि इस इलाके के बच्चों को पढ़ाई में किसी भी तरह की परेशानी ना हो। सेना ने अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों के तहत पहले स्कूल के मलबे को हटाया, फिर छत के निर्माण का कार्य शुरू किया। साथ ही अब स्कूल को एक नई शक्ल दी जा रही है। इसके लिए स्थानीय लोग सेना का तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अचानक जो हवाएं आई हैं यहाँ पर, ये सर पहले तो ये हमारा स्कूल गवर्नमेंट हाई स्कूल गगड़ियां जो है ये बिल्कुल 0 पॉइंट पे है। बिल्कुल मतलब रोड आपने देखी है सुबह यहाँ आकर 0 पॉइंट पर ये लोकेशन हमारी आती है। तो ये अचानक रात को जो हवाएं, तेज हवाएं आई, उन हवाओं की वजह से हमारे स्कूल की छत जो है पूरी ही उखड़ चुकी थी, जिसने रोड भी ब्लॉक कर रखी है और हमारे स्कूल का ग्राउंड मॉर्निंग असेंबली की जगह जो है वो भी घेर रखी थी। ये हमारे पुंछ ब्रिगेड की तरफ से फौज को जो आदेश मिला है वो सुबह से लगे हैं हमारे काम में। रोड भी ब्लॉक हो चुकी थी, वहां से भी उन्होंने सामान वगैरह काफी आपके सामने अभी भी वो काम कर रहे हैं।